मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो गाइस ये आप देख सकते हो, ये देख सकते हो, वो भी देख सकते हो। हमारे यहाँ पे स्नो स्टॉर्म आया है और वो देख सकते हो लाजवाब पाए। अभी कैसे बताऊँ, ये देखो कितना स्नो है। यहाँ से गाड़ी, ये पहाड़, ये पावागढ़, अंबाजी, डाकोर, चोटीला, देखो कैसे कैसे लोग बड़े हो गए। और यहाँ मैं भी गिर ये रही देखो, मैं गिर गई। ये हाथ से पड़ी। यहाँ पे अभी है ना, गाड़ी स्पीड टेस्ट कर रही थी, आगे पाछे नहीं हो रही थी, सिर्फ व्हीली ऐसे गोल गोल घूम रहे थे। और यहाँ पे देखो ऐसे मशीन भी आते, फटाफट बता लेता हूँ, फिर वो देखेगा तो मेरे को भी गाली। ये देखो, ये स्नो देखो, यहाँ पे गाड़ी है, इतना बड़ा है, तो सोचो कितना हो गया। यहाँ पे काम कंटिन्यू रखो तुम्हें साहब। फाइनली इतना काम करने के बाद थोड़ा स्नो निकला है, अभी और निकालने का, ज्यादा नहीं। ये और ये आधा पहाड़ है ना, इसको यहाँ से काट कर डाल देने का है और ये सारा स्नो निकालने का है। तो चलो धीरे धीरे करते हैं, क्योंकि ठंडी ज्यादा है इसलिए नहीं हो रहा है। ये देखो मैं चिंडा पहन के कर रहा हूँ। देखो मस्ती चल रही है। क्यों जा सेठ, ये देखो, ये देखो आओ पवन, क्यों सेठ मजा आई। एक वस्तु बताओ सेठ, लाल लाल थी गई चड्डो पेरिंग बाहर आएली। अच्छा देखो गाइस, ये लाल हो गया सब। फ्रॉस्ट बाइट नहीं पण આ ખંજાળ આ તો એવું થઈ ગયું। હજુ તા ચોબડી રે કડક થઈ ગઈ, તો નોર્મલ ટેમ્પરેચર પર આવતો વાર લાગશે। ओके લાલ થઈ જશે। गाइस थोड़ा तकलीफ हो गई है, हो जाएगी ठीक, ठाकर करे ठीक, क्यों बराबर ने। गाइस ये बर्फ देख सकते हैं, हम सब मस्त यहाँ पे पौवा बना के खा रहे हैं। बाबा आपका घर तो है, ता खाना को आपने कौन बनाया? नहीं ला यार, कोई आवाज बाकी છે मेरे को नहीं बनाना आता गाइस, पौवा बनाना, इसलिए मैंने नहीं बनाया। ये असाइनमेंट कर रहा है यार, अभी हम लोग गेम खत्म करके बैठे, बहुत खेले आज, सुबह से शाम तक पबजी खेल रहे थे। अभी शांति से बैठे और आज हम लोग बनाने वाले पानी पूरी। तो अभी मैं बताता हूँ आज कैसे सारी रेसिपी। हम लोग यहाँ पे क्या क्या, हम लोग बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं, पानी पूरी का पानी, फिर चटनी, मीठी चटनी, बहुत सारी चीज़ मैं आपको सब बताता हूँ। तो थोड़ी देर रेस्ट करने के बाद नीचे जाते हैं सारा काम करने। तो चलिए अभी नीचे जाके मिलता हूँ मैं डायरेक्ट। हम लोग आज पानी पूरी बना रहे हैं, मैंने बना लिया, इसमें बटा के, इसमें भी बटा है, उसमें चढ़े हैं। ये हमारी ग्रोसरी मस्त है, अच्छी। तो आज अभी मैं सारी चीज़ें बताता हूँ कैसे हम लोग बनाते हैं। एक चीज़ भूल गई, इसलिए एक चीज़ की कमी हो सकती है, पर देखते हैं होती है कि नहीं। तब तक शुरू हसे શું કમલા ભાઈ, તને જોક લાગે છે? હું નિધિ જેવું પૂછીશ સ્ટોરી કે सब डिस्कशन चल रहा है, देखो सारी चीज़ का अभी शुरू होगी सारी चीज़। इसमें पोटैटोज है, इसमें नहीं पता। देखो दीदी की टी शर्ट, जीरो रख जाता है, करो कर नहीं करूँ आज। देखो पुचका बना रहा है, मीन्स पानी पूरी होती है कोलकाता स्टाइल। अभी इसका सारा ग्राइंड करेंगे और ये पानी पूरी रेडी है। और पुचका अभी कोलकाता स्टाइल है, तो इसका बोलते हैं ऐसे करके लेने का, ऐसे। हाँ इसका खाओ था, और इसका ऊपर का कहाँ है? ये हो रही है। वन मोर टाइम, लाओ लाओ चलो। हमें भैया करो। ये हो गए बटाके, ये पूरी और सारी चीज़ें हो रही है। अब ये पानी है और एक चटनी बन रही है और एक चीज़ बन रही है, मजा आएगी खाने में।
ये देखो पानी पूरी बन चुकी है और सब खाने बैठ चुके हैं। हम लोग बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं। ये है देखो, एक मीठी चटनी, फिर ये तीखी चटनी, ये पानी तो कॉमन रहता ही है, और दही है जो लास्ट में सब लोग दही पूरी बनाते हैं। और सर देखो मस्त बनी है। बहुत अच्छी है। मैंने बनाई तो अच्छी बनेगी। ये बात तो साची। के बाद ये देखो वासणी वासन जवा दो बस जो, ये देखो कितने वासन, बर्तन बोलते हैं उसे। सारा बर्तन बर्तन ही बर्तन क्या बनेगा? बाबा बर्तन ही बर्तन, सॉरी बर्तन अल्लाह सॉरी बोलवाया मैं, सॉरी गाइस। तो कुछ नहीं, अभी पोतू आ गई। એ ગુજરાતીમાં બનાવવામાં વાંધો, પણ ગુજરાતની જ પોપ્યુલેશનને પછી ખબર પડે ને, આપણે તો ફ્યુચર વિચારીએ, હવે તો ફ્યુચર વિચારવું છે। ये देखो सो रहा है, अभी सोएगा और मैं भी सो जाऊँगा क्योंकि कल कॉलेज है और क्विज भी है, तो जल्दी सोना पड़ेगा और ये भी सो जाएगा। तो कोई नहीं। और एक चीज़, मेरे पेरेंट्स लोग जो महाकुंभ के लिए निकल चुके हैं, तो वो लोग अभी पहुँचेंगे एक दिन पे, तो वो लोग आशीर्वाद लेके हमें भी मिलेंगे। तो कोई नहीं, मैं उनका भी एक छोटा सा का भी क्लिप डालूंगा मैं, तो आपको बताने के लिए इस ब्लॉग में, हाँ इसका एंडिंग के बाद डालता हूँ, ठीक है? मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। हाँ ये क्लिप देखना, तब तक आए 1 मिनट।